नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। दोस्तों, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। दोस्तों, सर्दी आ गई है और सर्दी जुकाम वैसे तो हर मौसम में हो जाता है, लेकिन सर्दियों में ज़्यादातर लोगों को होता है और भयंकर रूप ले लेता है। इसलिए समय रहते इसका इलाज कर लेना चाहिए। सर्दी जुकाम से बचने के लिए कुछ घरेलू उपाय हम आपको बताते हैं, जिनका कोई साइड इफेक्ट नहीं होता। पहला, यदि आपको गले में खराश की परेशानी हो और आपको नाक बंद हो जाए तो 1 गिलास गर्म पानी लेकर उसमें चुटकी भर नमक मिलाएं और गरारे करें। दूसरा, हल्दी का सेवन जुकाम के उपाय करने में बहुत असरदारक है। सर्दी जुकाम होने पर हल्दी वाला दूध पिएं। इससे गले की कफ दूर होती है, जुकाम में आराम मिलता है। तीसरा, जुकाम की वजह से पाचन तंत्र भी बिगड़ जाता है, इसलिए हल्का भोजन ले ताकि वो जल्दी पच जाए। गर्म पानी के 1 गिलास में नींबू निचोड़कर उसमें शहद का 1 चम्मच मिलाकर पीने से विटामिन सी की कमी दूर हो जाती है। विटामिन सी का सेवन इलाज में बहुत लाभकारी है। सर्दी जुकाम के इलाज में खजूर का सेवन भी बहुत लाभकारी है। 1 गिलास दूध में खजूर को उबालकर सेवन करने से जुकाम में आराम मिलता है। जुकाम से परेशान व्यक्ति को ज़्यादा आराम करने के साथ साथ ज़्यादा पानी भी पीना चाहिए। इसके साथ साथ फलों का रस भी पिएं तो अच्छा है। दोस्तों, तुलसी का प्रयोग सर्दी जुकाम के उपचार में काफ़ी फायदेमंद है। तुलसी की पत्तियों को चबाकर खाएं या पानी में उबालकर इसका काढ़ा बना लें। इस काढ़े को पीने से जल्दी ही आराम मिलेगा। तुलसी, पुदीना, काली मिर्च और अदरक की चाय सर्दी जुकाम में छुटकारा पाने का एक बहुत ही अचूक उपाय है। रोजाना दिन में 2 बार शहद व अदरक को मिलाकर सेवन करने से इस रोग में जल्दी आराम मिलता है। लहसुन का सूप भी सर्दी जुकाम में काफ़ी राहत देता है। धन्यवाद दोस्तों। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब और लाइक करना न भूलें।